أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون، والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم، إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغابين، وإن جهنم لموعدهم أجمعين، لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. صدق الله العظيم. سورة حجر کی آیت نمبر 26 سے آیت نمبر 44 تک آیات آپ کے سامنے تلاوت کی گئی. ان آیات میں اور ان سے پہلی آیات میں اللہ کے دلائل قدرت بیان ہو رہے ہیں، دلائل توحید بیان کیے جا رہے ہیں. تو پہلی آیات میں جو دلائل ذکر ہوئے ان میں پہلے علوی دلائل ذکر تھے، اوپر کے، کہ آسمانوں کو بنایا، ان میں برج بنائے، ان میں ستارے بنائے، ان میں سیارے چلائے، ان کو باعث زینت بنایا، شیطانوں کے مارنے کا ذریعہ بنایا، یہ ساری باتیں. پھر سفلی دلائل، زمین کو پھیلایا اور اس میں انسانوں کی خوراک کے ساری ضروریات ودیت فرمائے. اور پھر درمیانی فضائی دلائل، ہوائیں چلائیں، بارش برسائی. اور پھر انسان کے معاد کا ذکر کیا کہ موت و حیات کا اختیار بھی ہمارے ہاتھ میں ہے. اور اگلے پچھلے تمام انسانوں کو ہم جانتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو ایک دفعہ پھر اکٹھا کیا جائے گا اور ان سے حساب کتاب لیا جائے گا، اور پھر اصل منزل میں ہر ایک کو پہنچائیں گے. اصل منزل ہر ایک کی ابھی آگے ہے، ابھی سفر میں ہے، ابھی ایک اسٹیشن پہ ہے، اور پھر اسٹیشن بدلے گا. جیسے پیچھے سے ہوتے چلے آئے ہیں، یہاں بھی تھوڑا سا مستقر ہے، پھر آگے روانہ ہوں گے، اور پھر مستقل، مستقر اور منزل مقصود جو ہے وہ جنت ہے. آل ایمان کی اللہ سب کو وہی نصیب فرمائے، ورنہ بصورت دیگر دوسری منزل جہنم ہے. تو آج جو آیات تلاوت کی گئی ہیں ان میں بھی شروع میں دلائل قدرت بیان ہیں، اور اس میں اللہ اپنی قدرت کے دلائل خود انسان کی تخلیق کے اندر بیان فرماتے ہیں، یعنی ان کو دلائل انفسی کہا جاتا ہے. علوی، سفلی، فضائی اور انفسی.
खुद इंसान का अपना वजूद ये अल्लाह की कुदरत का बहुत बड़ा शाहकार है। जैसे सूरह ज़ारियात में फरमाया वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, खुद तुम्हारी जानों में मेरी कुदरत के बड़े बड़े निशानात हैं, तुम देखते नहीं हो। अगर तुम सर ऊपर नहीं उठा सकते हो, सर नीचे नहीं झुका सकते हो, फिजाओं में, बुलंदियों में और पस्तियों में नहीं देख सकते, तो जरा अपने अंदर ही झांक लो, तो तुम्हारे अंदर खुद मेरी कुदरत के बड़े बड़े निशानात हैं। तो आज उसी का जिक्र है, यानी इंसान की तखलीक का मसला। इंसान की तखलीक के बारे में कुरान हकीम में सूरह आराफ में भी गुजर चुका है, सूरह बकरा में भी गुजर चुका है, आगे भी कई सूरतों में इसका जिक्र आएगा, और आज कुछ थोड़ा सा तफसील के साथ सूरह हिजर में इसका बयान। वलकद खलकनल इंसान मिन सलसाल मिन हमाइम मसनून, बिल यकीन हमने इंसान को पैदा किया जिससे मिन सलसाल खनखनाती हुई बजने वाली, मिन हमाइम सिया रंग की, मसनून यानी ये भी बजने वाली थी, तो सिया रंग की बजने वाली मिट्टी से हमने इंसान को बनाया। जाहिर बात है कि हर इंसान बराह रास्त मिट्टी से नहीं बना, इससे मुराद इंसान अव्वल हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं जिन्हें बराह रास्त मिट्टी से बनाया। और मिट्टी की तफसीलात में तीन बातें जिक्र की, सलसाल, हमा, मसनून। ठीक, सूरह रहमान में भी इसका जिक्र है, खलकल इंसान मिन सलसाल कल फखार, हमने इंसान को बजती हुई मिट्टी से बनाया, कल फखार ठीकरी की तरह। ठीकरी तो जानते हैं ना, जब मिट्टी पक जाती है ना तो वो ठीकरी कहलाती है, यानी जब उसको बर्तन बनाते हैं और बर्तन टूट जाए ना तो हर पीस ठीकरी कहलाता है। तो मतलब है कि हमने इंसान को बनाया किस तरह, बजने वाली पक्की मिट्टी से। तफसील हदीस में यूं आई कि जब अल्लाह ताला को इंसान पैदा करना मंजूर हुआ, इंसान अव्वल, तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि रूए जमीन की हर किस्म की मिट्टी उठाकर लाओ, क्योंकि जमीन पर कई किस्म की मिट्टियां हैं, कई रंगों की, कई मिजाज की, ठीक है ना, चिपकी मिट्टी भी है, रेतीली मिट्टी भी है, स्याह रंग की भी है, सुर्ख रंग की भी है, जी सफेद रंग की भी है, तो कई किस्म की जमीन है, तो वह जितनी किस्म की मिट्टियां हैं ना सब उठाकर लाओ। तो वो सारी लाई गई, फिर उनको पानी में मिलाया गया, गूंदा गया, जी, और फिर उससे आदम संग का मुजस्मा बनाया गया, फिर उसको खुश्क होने के लिए डाला गया, एक अरसे तक वो खुश्क होता रहा। तो जिस तरह मिट्टी खुश्क हो जाती है ना तो फिर वो बजाने से बचती है। कभी आपने तालाब में, हौज में, इन मिट्टी के हौज, तालाब देखो, जब पानी खुश्क हो जाता है ना तो जो मिट्टी होती है खुश्क होने के बाद उसके खुद ब खुद पीस बन जाते हैं छोटे छोटे छोटे, और फिर उनको आप ऐसा बजाए ना तो बचते हैं, लेकिन जब पक जाए तो वो अच्छी तरीके से बचते हैं। तो इस तरीके से आपका ढांचा, यानी जैसे कि बज रहा है, और मिट्टी देर तक अगर पड़ी रहे तो उसमें थोड़ी सी बू भी पैदा हो जाती है, जब यानी गूंदी जाए, वैसे नहीं, जब गूंद ली जाए। तो हमारे कैसे ही माना है कि जिस मिट्टी में देर तक रहने से थोड़ी सी बू भी पैदा हो जाए। तो सुलेमान कल फखार ठीकरी की तरह, ये है आदमी का, इंसान का मादा तखलीक, कि सारी रुई जमीन की मिट्टी से आदम अलैहिस्सलाम का वजूद तैयार किया गया, और
दूसरी कौम जिन्नात, तो वल जान्ना खलकनाहु मिन कब्लु मिन नारिस समूम, और जान यानी अबुल जान जिन्नात का बाबा, तो इंसानों के बाबा आदम अलैहिस्सलाम को तो बचती हुई खुश्क मिट्टी से बनाया, और जिन्नों के जो बाबा हैं उसको हमने पैदा किया मिन कब्लो इंसान से पहले, क्योंकि जिन्नात की तखलीक इंसान से पहले हुई है, किससे मिन नार समूम आग की लू से, आग की लू जो होती है आग की तपश, और तपश जब आग खूब जलती है ना, जब शोला उठता है तो कभी आपने महसूस किया होगा कि एक तो काला धुआं होता है ना, वो नहीं, एक धुएं की तरह वैसे ही उसके अंदर लू निकलती है, कभी आपने देखा होगा, ये है समूह धुआं नहीं, ठीक है ना, धुएं की तरह एक चीज होती है बिल्कुल लतीफ, बिल्कुल लतीफ, बड़ी तवज्जो से आपको देखेंगे ना तो वो उठती हुई आपको नजर आएगी, ये समूह। तो जिन्नात को उस नारिस नार आग के समूह से बनाया, तो ये दोनों मखलूक का जो बड़ा मादा है ना उसको जिक्र किया, पैदाइश का बड़ा मादा इंसान का मट्टी है, जिन्नात का नारिस समूह है, लेकिन ये नहीं कि खालिस नारिस समूह और खालिस मट्टी से, देखेंगे मिट्टी को पानी में मिलाया गया तो पानी भी मादा हुआ, ठीक है, और फिर वो मिट्टी धूप में पड़े पड़े गर्म होती रही तो उसमें आग का मादा भी शामिल हो गया, ठीक है ना, लेकिन गालिब चीज क्या है, वो मिट्टी है गालिब चीज, और इसमें गालिब चीज क्या है? और अनासिर भी शामिल होंगे, लेकिन गालिब चीज क्या है, वही समूह है, वही रूह है, ठीक। तो बहरहाल आदम अलैहिस्सलाम का ढांचा तैयार हुआ और वो पड़ा रहा, बेजान पड़ा रहा, बेरूह पड़ा रहा, जिन्नात गुजरते थे तो देखते थे, शैतान जो है ना बड़ा, कहते हैं अबुल जान यही है इबलीस, ये जिन्नात का बाबा है जैसे आदम हमारे बाबा हैं, तो इबलीस गुजरता था तो देखते हैरत से देखता था कि ये क्या चीज बड़ा, ये लगा फरिश्ते भी हैरत से देखते थे कि या अल्लाह ये खलीफा है आपके, कुछ समझ नहीं आती, हम नूरानी मखलूक हैं जी, और ये देखिए हमारी समझ में नहीं आती, वो और अंदाज से कहता था हमारी मेरी समझ में नहीं आता, ये और अंदाज से कहते हैं हमारी समझ में नहीं आता, लेकिन समझ दोनों की नहीं आता, गुजरते देखते थे। लेकिन ढांचा इंसान का ऊपर का अंदर खाली था, तो शैतान अंदर से भी झांक के देखता था, फिर खुश होता था कि इसका अंदर खाली है तो मैं कुछ चाल चला सकता हूं, अंदर दाखिल होके घुसकर वसाविस डालने के लिए रस्ते हैं तो मेरा कुछ दाव पेच चल सकता है, ठीक है। खैर ये बात हुई, तो इंसान को सलसाल हमा मसनून से बनाया, जान को नारे समून से बनाया, ठीक है। वैसकाल अरब कर मलाइका, और उस वक्त को याद कीजिए जब आपके परवरदिगार ने फरिश्तों से कहा, ये बनाने से पहले कहा था, चाह इन्नी खालिकुम बशरन, फरिश्तों से पहले एक और बात भी कहती जो सूरह बकरा में गुजरी है, इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, कि फरिश्तों मैं जमीन में एक खलीफा बनाना चाहता हूं, वो बात वहां गुजर चुकी है, यहां ये कि मैं एक बशर बनाना चाहता हूं, जाहिर बात है कि ये बशर ही तो बशर जात है, खिलाफत ये उसकी ड्यूटी है, तो वहां ड्यूटी के लिहाज से कहा कि खलीफा मैं आता हूं, यहां जात का जिक्र किया कि वो खलीफा कौन होगा, वो बशर होगा, बशर जो है ना अरबी में कहते हैं नरम खाल को जिसपे कम बाल हो, जो बिल्कुल बालों से ढकी हुई न हो और बिल्कुल वाजे हो खाल,
तो उस खाल को क्या कहते हैं, तो चूंकि इंसान की खाल ऐसी है कि बिल्कुल बालों से भेड़ बकरी की तरह ढकी हुई थोड़ी है, कहीं कहीं बाल हैं, लेकिन खाल बिल्कुल आदमी की ना देखिए बिल्कुल नरम है और बिल्कुल वाजे है। तो इस वाजे और नरम खाल का नाम होता है बशर, यानी ऐसी मखलूक बनाता हूं जिसकी खाल नरम होगी, कम बालों वाली होगी। तो ये कोई तोहीन वाली बात नहीं है, बाज लोग जो हैं इसको कहते हैं नबी बशर नहीं हो सकता, ये नबी ही तो बन रहा है और नबी ही के बनाने के लिए तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, मेरे आपके लिए तो नहीं कह रहे थे मैं बशर बना रहा हूं। आदम अलैहिस्सलाम जो अबुल बशर हैं और अबुल अंबिया भी हैं, इंसानियत के बाप भी हैं, नबियों के भी बाप हैं ना, तो उनकी तख्लीक के बारे में अल्लाह फरमाते हैं कि मैं बशर बना रहा हूं। अगर ये कोई तोहीन की बात होती ना नबी के लिए तो अल्लाह ताला के जिक्र फरमाते हैं, ये तोहीन वाली बात नहीं है, लोगों को बात समझ में नहीं आती। अच्छा, बशर किस चीज से बना रहा हूं भाई, ऊपर जिसका जिक्र किया कि मैंने इंसान को बनाया, मिन सलसाल मिन हमम मसनून, उसी बात को दोहराया कि मैं खनखनाती हुई स्याह बजने वाली और कदरे बूझ इसमें पैदा हो जाती है उस मिट्टी से बनाने वाला हूं बशर। तो मादा तो ऐसा है कि तुम्हें हैरत हो रही है, लेकिन शान वो दूंगा कि ऐसी शान मैंने किसी को दी ही नहीं। इसलिए कि बात मादे की नहीं है, बात तो शान देने वाले की है, मकाम देने वाले की है। वो अगर मामूली चीज को आला मर्तबा दे दे तो कोई रोक सकता है, और किसी आला तरीन और नफीस तरीन चीज को देखिए, और कमाल भी इसी में होता है कि मामूली चीज को रिफत दी जाए। अगर इंसान को याकूत और जवाहर से बनाया जाता तो कौन सी कमाल की बात है, याकूत और जौहर तो है ही अच्छे है ही खूबसूरत है। इंसान को सोने चांदी से बनाया जाता, किसी और कीमती धात से बनाया जाता तो फिर तो वो चीज कीमती है ना। कमाल तो ये है कि बेकीमत चीज से बेश कीमत चीज बनाई जाए, ये है कमाल। तो अल्लाह अपना कमाल कुदरत बता रहे हैं, तो कमाल कुदरत ये है कि देखिए, ये भी नहीं कहा कि मैं चमकीली मिट्टी से बनाऊंगा, ये भी नहीं कहा कि मैं सफेद मिट्टी से बनाऊंगा, सुर्ख मिट्टी से नहीं, सलसाल हमय मसनून सड़ी हुई मिट्टी जिससे कदरे बू भी आ रही हो, ऐसी मिट्टी से बनाऊंगा और शान ऐसी दूंगा कि तुम्हें सजदा कराऊंगा उसके सामने। ये कमाल इसी करना। तो फरिश्तों फैजा सवेत हूं, जब मैं उसको ठीक बना दूं, जब उसको तस्विया बराबर कर देना, तस्वीर तो सफू सफों को बराबर करो, जब मैं उसको बराबर कर दूं, यानी उसके जो आजा मैंने बनाने हैं वो बना दूं और ठीक तरीके से सारे सर कान आंख नाक जुबान हाथ पांव उंगलियां वगैरह जितने भी इंसान के अज्जा हैं सबको मैं जब ठीक बना दूं, सवे तू, तो अब क्या होगा, अब एक ढांचा बन गया, अब ढांचा बन गया, अब इंसान अभी तक नहीं बना, क्योंकि इंसान बनने के लिए एक और चीज की जरूरत है, वह नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही, और फिर मैं उसके अंदर अपनी रूह फूंक दूं, तो उस वक्त वो बन जाएगा इंसान, उस वक्त बन जाएगा इंसान। तो पहला बनाऊंगा ढांचा, फिर फूंकूंगा रूह, फिर बन जाएगा वो इंसान। तो पहले आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी लाई गई, गूंदा गया, ढांचा तैयार हुआ, खुश्क हुआ, आखिर में इसके अंदर रूह फूंकी गई। तो फिर क्या करना, फ़क़ौलहु साजिदीन, तो तुम सारे फरिश्ते इसके सामने सजदा करना, इसलिए कि मैं इसको खलीफा बनाऊंगा और ये खिलाफत की सलामी होगी, या यूं को खिलाफत की बेयत होगी, और ये खलीफे को खलीफा तस्लीम करना होगा।
सजदा करके उसको तस्लीम करना होगा, उसका मकाम और मर्तबा मुतय्यन हो जाएगा। इसकी मिसाल आप यूं समझिए कि एक आदमी मशीनरी बनाना चाहता है किसी काम की, किसी चीज की मशीनरी बनाना चाहता है, तो उसके बनाने से पहले उसको कुछ काम करने होते हैं। पहले उसके लिए मकान कि जहां उसको नसब करेगा, उसके लिए बिल्डिंग, उसके लिए वेयर हाउस, उसके लिए कोई चीज भी मकजगा, तो मकान तैयार होने के बाद फिर उसमें जहां मशीन फिट करनी है ना, वो जगह मुतय्यन करनी होगी कि वहां लगाऊं या यहां लगाऊं या सेंटर में लगाऊं या कहां लगाऊं। ऐसे नहीं तो यूं ही लाके मशीन रख देते, बल्कि उसके लिए जगह मुतय्यन की जाती है। जगह भी मुतय्यन होगी तो उसके बाद फिर क्या है, मशीनरी मंगवाई जाती है जिन उसके पार्ट, क्योंकि बनी बनाई तो कम ही होती है ना, पार्ट आते हैं और वही जगह में जोड़े जाते हैं, तो पार्ट आते हैं और फिर उनको वहां उस जगह में जोड़ा जाता है। जब जोड़कर वो सवेत हु मुकम्मल हो जाते ना पूरे, फिर क्या होता है, अब भी मशीन कारामद नहीं है, फिर उसका कनेक्शन बिजली से, हाँ जी, फिर बिजली से जोड़ा जाता है। जब बिजली से कनेक्शन जोड़ा तो मशीन चल पड़ी। यही हाल इंसान का, इंसान भी इतनी अहम तरीन मशीनरी है कि इंसान अमल की तकलीफ की सूरत यही है, लेकिन बाकी इंसान जो बनाए ना उसका फिर तरीका अल्लाह ने फरमाया सूरह मोमिनून में, वलकद खलकना इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन, हमने इंसान को मिट्टी के खुलासा से बनाया है। ये पहले इंसान को तो बाकायदा मिट्टी से बनाया है, बाकियों को मिट्टी के खुलासे से बनाया है। मिट्टी का खुलासा क्या है, ग़िज़ा, खुराक, इसी की जो हम खुराक खाते हैं ये मिट्टी का ही खुलासा है। ये सारी मिट्टी के अंदर से पैदा होती है, इसमें मिट्टी के असरात होते हैं, ये खाई जाती है और फिर इसका जो खुलासा है ना अंदर नचोड़, उससे वो कतरा पैदा होता है जिससे इंसान बनता है, वो कतरा पैदा होता है उस खुराक के खुलासे से। फिर उस खुलासे को अल्लाह ताला वही सुम जालना फी करारिन मकीन, फिर हम उसको एक मजबूत फेरने की जगह में रख देते हैं, मजबूत रहमे मादर। फिर उसमें कार्रवाई शुरू हो जाती है, फिटिंग फिर शुरू हो जाती है, उसमें फिर इनकलाबात आते हैं, ठीक, और वो फिर क्या बनता है, लोथड़ा, फिर 40 दिन के बाद मुदगा, फिर 40 दिन के बाद हिजाम, फिर कसौन हिजाम लहमा, पूरी बॉडी बन जाती है, आजा भी बन जाते हैं, और बनने के बाद अब मशीन तैयार होगी, अब कनेक्शन की जरूरत है, सुम्मा अनशाना खलकना कर, फिर उसमें रूह डालकर एक दूसरी मखलूक बना देते हैं। पहली मरी हुई मखलूक थी, पड़ी हुई मखलूक थी, बेजान मखलूक थी, बेशुहूर मखलूक थी, रूह का कनेक्शन लगते ही वो बाशुहूर बाअकल, ठीक, और जीती जागती मुतहर्रिक मखलूक के अंदर तब्दील हो जाता है, सुम्मा अनशाना खलकनाहु, और फिर जब अल्लाह को मंजूर होता है तो इसको इस दुनिया में मुंतकिल कर दिया जाता है। ये है इंसान की तखलीक की कहानी, और इंसान अल्लाह ताला की तखलीक का, मैंने कहा, सबसे बड़ा शाहकार है। इसे अल्लाह ताला जा बजा इरशाद फरमाते हैं, वलकद करमना बनी आदम, सूरह इसरा में आ गया, वलकद करमना बनी आदम, हमने बनी आदम को इज्जत का ताज पहनाया है, करामत का, शराफत का, जी, वो हमलना फिल बर वल बहर, और इस 6-7 फुट के इंसान को
अपने जिस्मानी कमजोरी के बावजूद की कांटा चुभे तो तड़प उठे। कमजोर इतना है, खुले तले इंसान बड़ी है, डाढ़ में दर्द हो जाए तो नानी याद आ जाए, हाँ जरा पेट में थोड़ी सी खाने पीने में गड़बड़ हो जाए तो जी बेकरार हो जाए। ऐसे कमजोर से इंसान को हमल ना फिल बर्रे वल बहर, समुंदर पर भी हुक्मरानी दे दी और मैदानों में भी हुक्मरानी दे दी, हर जगह दंदलाता फिर रहा है, हर जगह दंदलाता फिरता है, समुद्रों के सीने को भी चीरता जा रहा है, खुद अकेला नहीं लाखों टन का सामान लेकर, और फिजाओं में भी देखो उड़ते चला जा रहा है, और मैदानों में भी जी 20-20 डब्बों की रेलगाड़ी लेकर दौड़ता जा रहा है, बुलंदियों पर भी पस्तियों में भी ट्रेलें चल रहे हैं, गाड़ियां चल रही हैं, और क्या कुछ हमल नाफिल भर्रे वल बहर, खुश्की और तरी में हमने इसको बर्तरी अता फरमाई, सवार होके जा रहा है, सवार होके जा रहा है हर चीज पे, कुछ सवारियां हमने इसको मुहैया की हैं, ऊंट है, घोड़ा है, गधा है, खच्चर है वगैरह, कुछ हमने उसको बनाने की सलाहियत दी और उसने खुद बना रखी है, पर बाकी सारी चीजें अपने पांव पे जा रही हैं, ये सारी चीजों पे जा रहा है। और वरज़क़ना मिन अत्तय्यिबात, खाने को भी हमने इसको पाकीजा चीजें दी, जो साफ सुथरी चीजें निकाल के ये खाता है, मगज ये निकाल के खाता है, भूसा बाकियों के लिए छोड़ देता है, ताजा ही खाता है, बासी जानवरों को खिला देता है, फेंक देता है। तो हर चीज के अंदर जो पाकीजा चीज है ना, उम्दा चीज है, तय्यब चीज है, वो निकाल के उसको हम इसके लिए खुराक बना दिए। वफ़ज़्ज़लना वला कसीर मिम्मन ख़लक़ना तफ़ज़ीला, और इंसान को हमने अपनी बहुत सी मखलूक पर बरतरी बख्शी है। तो ये बात तो खैर सूरह इसरा में जब आएंगे तो वहीं पर करेंगे, लेकिन थोड़ी सी बात मैंने यहां कर दी कि इंसान बना किस चीज से था और मकाम अल्लाह ने कितना बड़ा अजीम शान इसको अता फरमा दिया, यही तो कमाल कुदरत है ना। यही बात तो शैतान के समझ में नहीं आई, वो अल्लाह की कुदरत को, उसने सिर्फ मादे ही को देखा, मादे को देखा, मादा बनाने वाले को नहीं देखा, तो काम खराब हो गया उसके सारा। तो जब मैं इसको ठीक कर लूं, उसकी उसकी बॉडी बना लूं, वनफ़ख्तु फ़ीहि मिन रूही, और उसमें मैं अपनी रूह फूंक दूं, देखिए ये खास बात है, अपनी रूह फूंक दूं, इसलिए कि रूह तो अल्लाह ने हर जानदार में फूंकी हुई है, जितने भी जानदार मखलूक है, हाथी से लेकर कीड़े मकोड़ों तक, चींटियों तक में रूह है, उसी के बलबोते पे तो वो भी दौड़ रहे हैं, चल रहे हैं जी। और अल्लाह ताला ने रूह तो जिन्नात में भी फूंकी हुई है, पर उनको जब बनाया, उनके बावे को बनाया, तो अल्लाह का किस्म मैंने रूह फूंकी, जिक्र तो सभी किया है ना जी। और रूह तो अल्लाह ने फरिश्तों में भी फूंकी है, वो भी तो जिंदा है, तो रूह ही केवल बोते पर है, लेकिन सिर्फ ये इंसान की शान है कि फरमा नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही, उसमें मैंने अपनी रूह फूंकी, अपनी रूह फूंकी। और देखिए हजरत इंसान ही के बारे में अल्लाह ने फरमाया है लिमा ख़लक़्तु बियदैया, इसको मैंने अपने हाथ से बनाया। ये देखिए कोई जैसे हम चीज हाथ से बनाते हैं, कोई ऐसी ही बात है, ये इंसान की ये भी शराफत की एक बात है जो अल्लाह ताला ने जाहिर फरमाई, वरना अल्लाह ताला इस तरीके से जिस तरह हम हाथों से काम करते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, अल्लाह के हाथ हैं, लेकिन हम उनको कहां समझ सकते हैं। तो ये मुतशाबेहात में से है, इसी तरह हाथों से बनाना भी मुतशाबेहात में से है, जिसकी हकीकत हम नहीं समझते, लेकिन इतनी बात तो समझ ली ना, जब अल्लाह ने फरमाया कि मैंने अपने हाथ से बनाया है, तो इंसान की कद्र मंजिलत ही अल्लाह ताला बताना चाहते हैं कि इसकी बनावट और तरीकों से नहीं की, इसकी बनावट मैंने अनोखे तरीके से की। इसी तरह हाथ से बनाया है
और अपनी रूह फूंकी है, ये भी, ये नहीं कि और में को किसी और की रूह फूंकी है, सब में अल्लाह की रूह फूंकी हुई है, लेकिन ये भी इंसान की इज्जत और तकरीम की एक बात है कि अल्लाह तआला फरमाते हैं कि इसमें मैंने अपनी रूह फूंकी है। एक हदीस है गालिबन तबरानी की के एक मरतबा फरिश्तों ने अल्लाह ताला से अर्ज की, या अल्लाह जमीन पे आपने इब्ने आदम को यानी इंसानों को बसाया है और उनको जमीन की नेमतों से मुस्तफीद होने का मौका भी दिया है, खाते हैं पीते हैं और क्या क्या चीजें इस्तेमाल करते हैं, मकान बनाते हैं, फला फला फला, आपने को ये सारी चीजें अता फरमाई हैं, तो हम इस और ये साथ में गुनाह भी करता है, गुनाह भी करता है, फिर आपने तो इसको नवाजा हुआ है, जमीन के ऊपर इसको हर तरह हर चीजों पर बर्तरी दी हुई है, तो हम तो आपकी तस्बीह और तहमीद ही में हर वक्त मसरूफ रहते हैं और दूसरी तरफ हमारी कोई तवज्जो ही नहीं, तो ऐसा नहीं कर देते कि जन्नत हमारी होगी दुनिया उनकी होगी, वो गुनाह करके भी इतना खाते पीते हैं जी, और हम तो करते ही नहीं है, तो वो हमें दे दे इनको दे दे, तो कहते हैं इसके जवाब में अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या मैं उसकी नेक औलाद को जिसको मैंने अपने हाथ से बनाया है, क्या मैं उसकी नेक औलाद को मोमिन औलाद को जिसको मैंने अपने हाथ से बनाया है उनकी तरह कर दूं जिनको मैंने कुन से बनाया है, यानी फरिश्ता तुमको मैंने कुन से बनाया है, हो जाओ, हो गया, उनके जद्दी अमजद को अपने हाथ से बनाया है, तो क्या उनकी नेक औलाद को उसकी नेक औलाद को मैं तुम्हारी तरह कर दूं क्या, कभी नहीं होगा, उनके लिए वहां भी नवाजशे हैं और वो जब ठीक आएंगे तो आगे भी जन्नत भी नहीं है, जन्नत भी रुकी है, तो उस हदीस में भी इंसानी तकरीम का जिक्र है कि इंसान को मैंने अपने हाथ से बनाया, समझे, तो बहरहाल जिन चीजों की अल्लाह अपनी तरफ निस्बत करते हैं ना, ये नहीं कि बाकी उसकी नहीं है, है सब कुछ उसका है, लेकिन निस्बत करना ये बताना है कि ये बाकी चीजों से मुमताज है, ये बाकी चीजों से, जैसे ऊंट किसने बनाए हैं, अल्लाह ने पैदा किया सारे, पर एक ऊंटनी को कहा है नाफतुल्लाह, अल्लाह की ऊंटनी, इसको मत छेड़ना, ला तमसुआ भी सू, मत बुरे इरादे से छूना, क्यों, इसलिए कि नाफतुल्लाह ये अल्लाह की ऊंटनी है, तो भाई दूसरी कोई औरों की है, नहीं नहीं वो भी उसी की है, लेकिन ये खास कुदरत से बनी है, वो आम जराए से बनी है, ये खास कुदरत से, ठीक है, अच्छा मस्जिद हराम में जो चौकोर गहरे सब्ज पर्दे का एक चौकोर घर है उसका नाम क्या है, बैतुल्लाह, काबतुल्लाह, अल्लाह का घर, अल्लाह का काबा, तो क्या ये मस्जिद अल्लाह का घर नहीं है, ये हम जो घर बनाते हैं ये सारे अल्लाह के नहीं है, सारी दुनिया के घर अल्लाह के हैं, जहां तक बनाने की बात है कि ये मैंने और आपने बनाया तो वो भी तो इब्राहिम खलीलुल्लाह ने बनाया, बल्कि ऐसा वक्त आया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 35 साल के थे तो मुशरिकीन ने बनाया, मुशरिकों ने बनाया काबा, गिर गया था इमारत कमजोर की तुम गिरा के नए सिरे से बनाया, पैसा उनका खर्च हुआ, हाथ उनके लगे, तो फिर भी वो क्या है, बैतुल्लाह जी, तो बनाने की बात नहीं है, निस्बत की बात है, उसकी निस्बत अल्लाह ने अपनी तरफ कर दी है, तो लिहाजा वो सारे घरों का, दुनिया के बुत कदों में पहला वो घर खुदा का, हम उसके पास बाह हैं, वो पास बाह हमारा जी, तो ये तकरीम की, ये इज्जत की अलामत है, अपनी तरफ निस्बत करना, रूहुल्लाह, ठीक,
ईसा अलैहि सलाम। तो ये तकरीब बाकी सारे नबी तो अल्लाह ताला के हैं। तो नफख्तु फी मिन रूही, उसमें मैं अपनी रूह फूंक दूं, तो फकौलु साजिदीन, ये इंसान की इज्जत और तकरीम की बात है। तो थोड़ी सी बात रूह पर भी कर लेते हैं, असर है तो 15-12 में आएगा, सवाल आएगा तो उसके जवाब में ही बात होगी। ये सब का रूह बोले रूह रबी, रूह क्या है? तो कुरान हकीम के अंदर रूह जो है ना वो चार मानों में इस्तेमाल हुई है। लफ्ज रूह के कितने माने हैं कुरान मजीद में? चार, यानी चार चीजों पर इसका इतलाक हुआ है। एक तो यही है जो इंसान में डाली जाती है और इंसान से जिंदा होता है, और जब इंसान से वो निकाल दी जाती है तो इंसान मर जाता है। एक तो यही रूह है, और ये बाकी जानदारों में भी है कि जब तक है तो जिंदा है, जब निकाल देंगे तो मर जाएंगे वो। दूसरा, रूह का इतलाक कुरान मजीद में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर हुआ है कि उनकी वालदा माजदा के गरेबान में हमने अपनी रूह फूंकी, फनफखना थी, ठीक है, इसीलिए उनका लकब रूहुल्लाह है। तो रूह का इतलाक ईसा अलैहिस्सलाम पर भी हुआ। और तीसरा, हजरत जिब्रील अमीन का लकब भी रूहुल अमीन है, नजल भी रूहुल अमीन। तो रूहुल अमीन का इतलाक किसने हुआ? जिब्रील अमीन पर। तो इंसानी रूह हजरत रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम, और चौथा इतलाक रूह का कुरान मजीद पे हुआ है। और कुरान मजीद के नामों में से एक नाम रूह है। कुरान के नाम क्या है? وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا, ऐसे ही है पैगंबर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपकी तरफ अपने हुक्म से एक रूह नाजिल की है, एक रूह नाजिल की है। तो कुरान भी क्या है? रूह है। कुरान भी रूह है, जिब्रील अमीन भी रूह है, ईसा भी रूह है, और इंसानी रूह जिसको हम जान कहते हैं ये भी रूह है। अब यहां जिस रूह के फूंकने का फरमाते हैं कि मैं रूह ही वो है जिससे इंसान जिंदा होता है और जिससे इंसान, अच्छा, रूह जो है वो 15-12 में आएगा कि इसके बारे में एक बाकायदा सवाल हुआ था, यस अरुण का रूह। और ये सवाल मुशरिकीन मक्का ने यहूदियों के उलमा से सीख कर हुजूर पर किया था। असल में पैगंबर इब्राहिम मक्का में पैदा हुए, बचपना गुजरा, जवानी गुजरी, नबुव्वत तक का जमाना गुजरा, और सारे आले मक्का आपकी सच्चाई दयानत अमानत को जानते थे कि कभी उन्होंने झूठ नहीं बोला, बिल्कुल खड़े इंसान। जब 40 साल की उम्र को पहुंचा, एक जवाब का मैं अल्लाह का नबी हूं तो बात मुश्किल होगी, एकदम यू टर्न हो गया मुशरिकीन का, और एकदम आप पर का मजनून है, माजल्ला झूठ बोलता है, माजल्ला फला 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 के तो गए, लेकिन इसको साबित नहीं कर सके कि ये झूठ, किसी को भी जिंदगी में झूठ बोले, लेकिन आप इनकार के बगैर भी चारा नहीं है, मानते भी तो नहीं है ना, हसद की वजह से, तासब की वजह से। और फिर आप जानते हैं कि मक्का वाले बे पढ़े लिखे लोग थे, ना लिखना जानते ना पढ़ना, तालीम से वाकिफ ही नहीं। अब जब कुरान मजीद का नुज़ूल शुरू हुआ और दलाइल शिर्क के खिलाफ दलाइल, कुफर के खिलाफ दलाइल जब आने शुरू हो गए, अब उनका उनकी तो बोलती बंद होगी, इन दलाइल के जवाब वो क्या देंगे? तो सिर्फ इल्जाम के सहारे पर कि ये काहिन है, ये जादूगर है, ये फलां है, ये फलां है, बात चलाते रहे, लेकिन दलाइल का तौर तो उनके पास नहीं, इलम नहीं। तो आखिर एकदम एक दफा उन्होंने सोचा कि कब तक हम धौंस धांधली से इनकार करते रहेंगे और इल्मी दलाइल का जवाब हम, जी हमारे पास इल्म तो है, तो चलो कुछ मदीना में यहूदी हैं, आलिम हैं, उनसे कुछ सीखो,
उनसे कुछ पूछो कि वो कोई इसका तोड़ हमें बताए, कोई इल्मी सवाल उनसे सीख के आओ, जो हम करें तो इनको लाजवाब करें, वरना ये तो सिलसिला बढ़ता चला जा रहा है, दबाने से दब तो नहीं है, इतना ही उबरेगा इतने के दबा देंगे। हम तो बड़ा कोशिश करते हैं, मारते हैं, पीटते हैं, सब कुछ करते हैं, पर इसकी जमात तो बढ़ती चली जा रही है, तो यूं मार पीट से ये सिलसिला नहीं, तो लिहाजा दलाइल से होना चाहिए। तो नजर बिन हारिस एक मुशरिक था, बड़ा जहां दीदा जहां गश्त, वो दुनिया के अंदर कई जगहों में सैर की थी, बड़े बड़े बादशाहों से भी मिला था, और वो आदाब आदाब मजलिस आदाब गुफ्तगू खूब जानता था। उसकी सरबराई में एक वफ्द मदीना गए थे कि जाओ भाई उनसे पूछ लो, वो हमारी हेल्प करें इस सिलसिले में। वो गए बाहर यहूद के उलमा से, कहा कि इस तरीके से ये मसला है, हम तो पढ़े लिखे लोग नहीं है, तो आप कुछ बताएं कि हमको ऐसे सवाल करें कि जिसका वो जवाब ना दे सके ताकि उनका मिशन रुक जाए। तो उन्होंने कहा मियां तुम जाओ और तीन सवाल उनसे करो, और ये भी तुम्हें हम बता दें कि देखो नबी ने तो आना है, नबी तो आने वाला है। अब ये कि हमारा ख्याल है कि हमारी कौम से आए, लेकिन ये तो अल्लाह की मर्जी है, आना है। तो तीन सवाल तुम्हें ऐसे बताते हैं कि अगर वो तीनों का जवाब दे दे तो फिर भी नबी नहीं, और तीनों का जवाब न दे फिर भी नबी नहीं, और कुछ का दे और कुछ का न दे फिर वो सच्चा नबी होगा। देखिए क्या सवाल का, एक सवाल से करो रूह के बारे में कि रूह क्या है, यानी एक इल्मी सवाल है, दो तारीखी सवाल है हिस्ट्री के। तो इल्मी सवाल तो ये कि रूह का मसला पूछे, रूह क्या है, इसकी क्या हकीकत है, और तारीखी सवाल ये है कि कुछ नौजवान एक जालिम मुशरिक बादशाह के जमाने में किसी गार में पनाह गुजी हुए थे, उनकी क्या स्टोरी है, असहाबे कहफ, और वो बादशाह जो मशरिक और मगरब तक गया था ज़ुल्करनैन, उसकी स्टोरी क्या है। ये दो तारीखी है, लेकिन ठीक है, और कहना कि जाकर पूछना भी मजमे में, जब उसके सारे मानने वाले बैठे ना, एकदम जाके ये सवाल झाड़ देना। देखिए एक सवाल ऐसा हजरत यूसुफ हसन की स्टोरी का भी गुजर चुका है ना, वो भी उन्होंने सिखाया था पूरी सूरह यूसुफ आ गई। तो ये भी बड़े खुश होकर आ कि आप तो फंसा लेंगे, हम आए तो हुजूर हसन से सवाल किया कि रूह की क्या हकीकत है, असहाबे काफ, अब वो तो मैं कहता हूँ असहाबे काफ, यानी उन नौजवानों का क्या किस्सा है, उस बादशाह की क्या स्टोरी है। तो हुजूर ने फरमाया कल बता दूंगा, कल जुबान से इंशाअल्लाह कहना भूल गए, दिल में तो था अल्लाह के नबी है, उनको पता था वही आएगी तो बताऊंगा, और ऐसे मौके में वही आ ही जाती, जब कोई सवाल करता तो जवाब उसे आ ही जाता है, लेकिन जुबान से नहीं कहा तो अल्लाह ने वही रोक ली। 15 दिन रुकी रही या 40 दिन, मुख्तलिफ रिवायात हैं, 12 रुकी रही। इसमें हुजूर को भी बड़ी परेशानी हुई और उनको भी प्रोपेगंडे का बड़ा मौका मिला। लो जी देखा ना, कहते कि कल बताऊंगा, कितने कल गुजर गए हैं बताया क्या, उन्होंने भी तूफान बदतमीजी मचाना शुरू कर दिया, आपको भी परेशान, मुसलमान की परेशानी। बहरहाल फरिश्ता आ गया, जिब्रील आ गए, और आकर पहले वो हिदायत की, वला तकूलन लिशैन इन्नी फाइलुन ज़ालिक गदा इल्ला अन यशा अल्लाह, किसी चीज के बारे में जिसको आइंदा करना हो बगैर इंशाअल्लाह के न कहा करे, जिस चीज को आइंदा करना है तो उसके साथ इंशाअल्लाह मिलाकर कहा करे, उसके बगैर मत कहा करे। ये हिदायत दे दी और साथ में सवालों का जवाब, एक सवाल का सूरह इसरा में आ गया, यस अलू नकान रू, और दो का सूरह काफ नजर होगी। तो इल्मी सवाल का जवाब हुजूर ने मुख्तसर सा दिया, आइए यस अलू नकान रू, आपसे रूह के बारे में पूछते हैं, कुल रूह मेरा मेरे रब भी, आप कहते कि रूह मेरे रब का एक हुक्म है, और इससे
ज्यादा नहीं। बमाऊची तुम इल्म इल्ला कलीला, और तुम्हें थोड़ा इल्म दिया गया है, ठीक है। इसलिए इससे आगे यानी तुम्हारे बस की बात नहीं जी, तुम्हारे समझने के लिए इतना काफी है कि ये एक अल्लाह का हुक्म है। जब हुक्म आता है इंसान और जानदार जिंदा होते हैं, जब वो हुक्म ले लिया जाता है इंसान जानदार मर जाते हैं। इससे ज्यादा इसलिए कि हर आदमी हर सवाल की हकीकत नहीं जानता, इसलिए सवाल करने वाला बसा औकात बड़ा पेचीदा और बड़ा गहरा सवाल कर बैठता है। अगर उसकी गहराई में जाकर उसका जवाब दें तो उसके पल्ले ही कुछ नहीं पड़ेगा। इसलिए अकलमंदी ये है, उलमा और फुकहा कहते हैं कि साइल के सवाल को छोड़िए, जवाब वो दीजिए जो उसकी जरूरत के मुताबिक हो। जैसे चांद के बारे में सवाल है, यस अनुर का अनिल अहिल्ला, आपसे चांद के बारे में पूछते हैं कि छोटा बड़ा क्यों होता है और सूरज की तरह हमेशा पूरा क्यों नहीं होता। तो साइल का मकसद यही था ना कि इसकी हकीकत बताई जाए, इसके पीछे हकायक क्यों है छोटे बड़े होने के। लेकिन हकायक एक पेचीदा मसला है, फलकियात का मसला है, रियाजी का मसला है, बड़ा गहरा मसला है। अब वो पूछने वाले इसकी सलाहियत नहीं रखते थे और ना उसकी कोई जरूरत थी उस वक्त बताने की, अगर समझते थे तो जरूरत नहीं थी। तो जवाब क्या दिया, कुल या मवाकीत लिल्लाह से वल हज, आप कह दीजिए इसका छोटा बड़ा होना लोगों को तारीखें मालूम करने की सहूलत का जरिया है और हज की तारीखें मालूम करने का जरिया है। सीधी सीधी बात, यानी ये तुम्हारी जरूरत है कि तुम इससे अपनी ये जरूरत हासिल करो। इस हकीकत के पीछे ना, क्योंकि वाकई क्यों छोटा बड़ा होता है इसकी जरूरत नहीं। तो यहां भी बताया कि ये अमर रब्बी है, ये मतलब नहीं कि रूह की हकीकत को कोई जान नहीं सकता या इसको जानने की कोशिश ही न की जाए, बल्कि जो बासलाहियत लोग हैं वो बेशक जानने की कोशिश करें, और अल्लाह जिसको चाहे बता भी सकते हैं, नबी को वही से बता सकते हैं, वली को कशफ से बता सकते हैं और जदोजहद से भी रूह के बारे में, लेकिन आम आदमी इसको नहीं समझ सकता। इसलिए आवाम को ऐसे मसले के अंदर पढ़ना ही नहीं चाहिए। तो मुख्तसर जवाब दे दिया, पूरा जवाब नहीं। जब ये जवाब मिला यहूदियों को पता, उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक कहा, हमारी तौरात में भी यही जवाब है कि मिन अम्र रब्बी, मिन अम्र रब्बी, और इसका पूरा जवाब तौरात में नहीं दिया गया, उन्होंने भी इतना दिया ना, तो बिल्कुल ठीक है, ये निशानी है नबूवत की। और दूसरे तो वजाहत से आगे दोनों सूरत में, तो तीनों सवालों का उनकी मंशा के मुताबिक जवाब आ गया, लेकिन फिर भी बुरा हो हसद का, बुरा हो तासब का, कि तासब और हसद ऐसी पट्टी बांध देता ना आंखों पर कि आंख खुली होकर भी कहता नजर नहीं आता। कहा भी था, शर्त लगाई थी, शर्त के मुताबिक जवाब भी मिल गया, लेकिन ना उन्होंने न माना ना इन्होंने माना। तो खैर ये बात मैंने कहा वही करूंगा, लेकिन अब क्या करूंगा, अपने टाइम अब यहां भी नहीं कर सकते। तो रूह के मसले पे मैंने कहा आले इल्म ने बड़ी गुफ्तगू की है, और कदीम जमाने से फलासफा इस पर गुफ्तगू करते चले आए कि रूह की हकीकत क्या है, रूह की हकीकत क्या है। और आजकल भी यूरोप में, अमेरिका में, दूसरे मुल्कों में सोसाइटियां बनी हुई हैं। तो यूनानी दौर से लेकर यूनानी, रूमी, मिस्री तहजीबें और हिंदुस्तानी, ये इन दौरों में रूह पर बड़ी गुफ्तगुएं भी हुई, मकालात भी लिखे गए हैं, किताबें भी लिखी गई हैं, तहकीक और जस्तजू भी की गई है, लेकिन आज तक कोई इसके सिरे तक पहुंच नहीं सका। यानी लोगों ने कोशिश की है कि जब मर जाते हैं तो उनकी रूह तो निकल जाती है, उससे कोई कनेक्शन जोड़ के रूह की हकीकत का पता लगाए, लेकिन उसका कनेक्शन तुम्हारे कमरे में थोड़ा है, जिसने भेजी है वही संभाल लेता है। तो भारत इसमें आज तक लोग लगे हुए हैं कि रूह की हकीकत मालूम करें, लेकिन किसी ने ये सिरा पाया नहीं है। फिर आले इस्लाम में सूफियाई कराम के तबके ने भी इस पर काफी जद्दोजहद की और बड़ी बड़ी किताबें लिखी हैं।
बुरी बुरी जहीम किताबें लिखी। आइम्मा में इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने भी इस पे किताब लिखी है, इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह ने भी किताब लिखी है और कई हजरात इस पे किताबें लिखी हैं। इमाम अल-हिंद शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी बहुत सी किताबों में इसका तज़किरा किया है और जितना इंसान के बस में मालूमात हो सकती है उन्होंने मालूमात फराहम की है। खास तौर पे उनकी जो बेमिसाल किताब है हुज्जतुल्लाहुल बालिगा, उसमें काफी उन्होंने इसकी तशरीह की है। अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इस पर एक रिसाला लिखा है और अल्लामा इब्न क़य्यिम जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने एक ज़हीन किताब लिखी किताब रूह के नाम से, किताब रूह अल्लामा सय्यूती की किताब है। तो मकसद ये है कि और इसी तरीके से काज़ी सनाउल्लाह पानीपती रहमतुल्लाह अलैह ने भी, तो इन हजरात ने रूह के बारे में काफी मालूमात फराहम की हैं जितना इंसान के बस की बात है। मैं उसका खुलासा आपके सामने थोड़ा सा जिक्र करता हूँ, करूँ नहीं जाएगा टाइम थोड़ा सा, आप बैठते थे थोड़ा सा कर लेते हैं, मैं थोड़ा सा करेंगे क्योंकि बाकी अगर कोई बात जरूर पड़ी ना तो जब सवाल वाली आयत आएगी ना 15 से 12 में अगले साल ही आएगी तो वहां कर लेंगे, तो आप ये भी भूल जाएंगे इंशाल्लाह। क्यों भाई एक साल का वक्त है, ज्यादा की तो मैं फिर पूछूंगा उससे। चलिए यहाँ थोड़ी सी कर लेते हैं, थोड़ी सी ये है कि एक है आम हैवानी रूह और एक है इंसानी रूह, दोनों में फर्क है। इसलिए कि इंसान सारे हैवानात में एक मुमताज मखलूक है, हर लिहाज से अगर ये मुमताज है अपनी बनावट में, अपनी सजावट में जी, अपनी शक्ल में, अपनी अल्लाह ताला ने इंसान की तो हर हर चीज को बयान किया ना जी, वलकद खलकनाकुम सुम्मा सुवरनाकुम, देखो हमने तुमको पैदा किया फिर प्यारी प्यारी सूरतें तुमको दी, क्या और मखलूक के लिए कहा उनका कि उनको हमने पैदा किया, आसमान को पैदा किया, सूरज को पैदा किया, चांद को पैदा किया, नहीं कहा कि अच्छी अच्छी सूरत दी। लकद खलक इंसान फी अहसन तकवीम, और फिर इंसान को सबसे अच्छे ढांचे में बनाया, जो सबसे प्यारा नक्शा अल्लाह फरमाते हैं मुझे लगा इंसान को उसी में डाला, ठीक है ना। चांद सूरज भी हैं, सितारे सैयारे भी हैं, फूल भी हैं और मखलूकात भी हैं, फरिश्ते भी हैं, लेकिन अल्लाह ने फरमाया कि इंसान को फिर अय्ये सूरत माशा रक्कब, जो अल्लाह ने चाह सूरत उसी सूरत में बना डाला। और हदीस में इन्नल्लाह खलक आदम अला सूरतिही, अल्लाह ताला ने आदम को अपनी सूरत पे बनाया, अपनी सूरत माने अपनी पसंदीदा सूरत, अपनी पसंदीदा सूरत। फसव्वरकुम फअहसन सुवरकुम, हमने तुमको सूरतें दी और फिर बहुत ही अच्छी सूरतें दी, बहुत ही अच्छी सूरतें। तो इंसान की तारीफ हो रही है, इंसान की तारीफ हो रही है। इसलिए जैसे इंसान का बदन वजूद जिस्म ऐसा है तो जाहिर बात है इसकी रूह भी तो निराली होगी ना, ये नहीं कि गाय भैंस गधे घोड़े वाली रूह जो इंसान में भी है, नहीं नहीं नहीं, इसकी रूह भी। तो लिहाजा देखिए इंसान के अंदर एक तो वो रूह है जो सारे हैवानात में काम करती है और जिसके भरोसे पे वो जिंदा होते हैं चलते फिरते हैं, वो रूह क्या है, उस रूह का नाम है नसमा, नून सीन मीम और हा, नसमा। वो क्या है, कहते हैं जब आदमी ग़िज़ा खाता है और जानवर भी खाते हैं, इंसान ग़िज़ा खाता है तो ग़िज़ा कहां जाती है, पहले मैदे में जाती है और वहां ये पिसती है, मैदा इसको क्या करता है, हजम करता है, पीसता है, बिल्कुल ना, पीस कर दो हिस्सों में तकसीम हो जाता है, एक फुजला एक उसका खुलासा, ग़िज़ा का खुलासा एक फुजला, फुजला आंतों के जरिए से खारिज हो जाता है और जो
असली चीजों पे जोर होता है खाने का जोर, खुलासा, फिर वो मैदा जिगर के हवाले कर देता है। जिगर उससे खून बनाता है और खून दिल के अंदर चला जाता है। जब खून दिल की तरफ जाता है जिगर से, तो अब तीन चीजें मिलती हैं, जिगर, कल्ब और दिमाग, अकल। ये तीनों मिलकर उसको और भी साफ करते हैं, ठीक है ना, बनने के बाद। तो उसका मरकज जो है फिर वो दिल होता है, जो उसको फिर पूरे जिस्म में पंप करता है, ठीक है ना। तो बनता वहां है तीनों की मुश्तरका कोशिशों के बाद, फिर क्या होता है, वो बनकर गर्म होता है, और जब गर्म होता है तो उस पर एक लतीफ भाप पैदा होती है। भाप तो हंडिया में तो भाप देखते हैं हम, हंडिया में जो चीज एक चीज गर्म होती है, ऐसे खून जब बन के गर्म होता है ना, तो उस पर एक हल्की सी लतीफ भाप पैदा होती है, और वो दिल उसको शराइन और रगों के अंदर पूरे जिस्म के अंदर सप्लाई कर देता है, और वही गरम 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 भाप। ये जो भाप है ये रूहे हैवानी है, खून पर ये जो गरम भाप है ये है रूहे हैवानी। इसका दूसरा नाम नस्मा। इसके बलबोते पे जानदार जिंदा रहता है। जब तक खून की ये गर्मी और ये भाप है, यही रूह है जो इसको चलाती है। जब ये निकल जाती है तो इंसान, इंसान भी और बाकी जानवर सब खत्म हो जाते हैं, हर जानवर खत्म हो जाता है इसके निकलने से। यही रूह, यही भाप, खून बिल्कुल ठंडा हो जाए, भाप खत्म हो जाए, फिर खत्म हो जाएगा। खून ज्यादा मकदार में निकल जाए, ठीक है ना, तो फिर भी इसका खत्म हो जाता है। तो बहरहाल ये जो भाप है ना खून पर, ये है रूह नस्मा, रूह हैवानी कहलाता है। अच्छा, बाकी सबका तो यही है, लेकिन इंसान का मामला इसके अलावा है। कुल रूह मिन अमर रब्बी, वो नहीं जो सिर्फ गजाओं से रूह बनती है इंसान के लिए, भाई नहीं नहीं, इंसान को अशरफुल मखलूकात है, इसकी रूह पर एक अमर रब्बी की रूह भी आती है, अमर रब्बी की रूह। बात यह कि उसकी हकीकत तक रसाई मुश्किल है, ये तो सबको मालूम है। अब ये कि जब ये तैयार हो जाता है और ये रूह उसमें होती है, गिजा के जरिए से ये बन जाती है, इसी से वो मुतहरिक भी हो जाता है। लेकिन अब ये कि एक ऊपर रूह है आलम बाला में, आलम बाला में जो रूह है उसको रूहुल कुल कहते हैं। उसका उसकी आप यूं मिसाल समझें कि जैसे दुनिया में इंसान है, ऐसे एक बड़ा इंसान है ऊपर जो सारे इंसानों का मॉडल है। उसकी हकीकत की बात नहीं कर रहा है, एक मॉडल है इंसान का, एक इंसान कामिल, ठीक, आलम बाला में। तो इस जहां जितने इंसान आते हैं तो उस इंसान के साथ उसका उनका कनेक्शन होता है। वो जो रूह है, रूह कुल उसको कहते हैं, रूह कुल, रूह कुल जो है उसका फिर एक अक्ष इस रूह पे आता है, और जो उसका अक्ष है ना उसका नाम है नफ्से नातिका, नून अलिफ ना और तुआ और काफ और आ, नातिका के साथ नहीं, तो के साथ, ठीक, नफ्से नातिका। तो रूहुल कुल जो वहां है उसका इस रूह इंसानी इंसान के अंदर जो रूह है इसके साथ उसका कनेक्शन जुड़ता है, और कनेक्शन एक अक्ष के जरिए से आता है, ठीक, और वो अक्ष नफ्से नातिका कहता है। वो अक्ष आकर रूहे हैवानी जो है ना इस पे सवार हो जाता है। तो ये रूह जो खिजाओं से पैदा होती है ये सवारी है, और नफ्से नातिका उसका सवार है।
जितनी जितनी जगह में ये फैली होती है इतनी इतनी जगह में वो भी आकर साथ में ऊपर फैल जाता है नफ्से नाफ का। इसकी मिसाल ये है कि जैसे सूरज करोड़ों मील दूर है और जमीन से करोड़ों गुना बड़ा है, ठीक है ना, लेकिन जमीन से वो छोटा सा नजर आता है। और अगर यहां से कोई आईना रखे उसकी तरफ मुड़ के तो वो इतना अजीम शान रूह सूरज इस छोटे से आईने के अंदर आपको नजर आएगा, और पूरे आईने भी नहीं, आईने के अंदर भी वो छोटा सा नजर आएगा, छोटे से आईने के अंदर भी वो छोटा सा नजर आएगा पूरा, फिर भी आईने की जगह बच जाएगी, ठीक है ना। तो इस आईने में सूरज तो नहीं आया ना, क्या आया है? उसका अक्स आया है। तो बड़ी सी बड़ी चीज का अक्स छोटे से छोटे आईने में भी आ सकता है। तो रूह कुल जो बहुत बड़ी है, रूह कुल उसका अक्स हर आदमी की रूह में आता है, नफ्से लातका उस अक्स का नाम नफ्से लातका, ठीक है ना, वो अपनी जगह में है। रूह कुल वही अपनी जगह में, वो नहीं आई, उसका अक्स आया, जैसे सूर्य अपनी जगह में है उसका अक्स आया। और फिर आप जितने भी आईने यहां रखे हजारों की तादाद में तो सब में उसका अक्स नजर आएगा, योग नहीं आएगा, सब में आएगा, जितने भी रखें पूरा पूरा आएगा। तो जितने भी इंसान दुनिया में आते हैं तो रूह कामिल जो है ना उसका अक्स हर एक की रूह में इस तरीके से आता है और पूरे का पूरा आता है, पूरे का पूरा आता है। अब ये कि ये रूह कामिल का मकाम कहाँ है, इसी का नाम है रूह समावी, इसी का नाम है अमर रब्बी, इसको इसी का नाम है रूह इंसानी, इसका कई नाम है। और जो पहले से ये रूह है वानी है, ठीक है, इसी रूह का अक्स आने से इंसान में अल्लाह ताला की मारिफत की खूबियां पैदा होती हैं, इंसान अल्लाह को पहचानता है, आलम बाला से रिश्ता जुड़ता है, ठीक है ना, और अल्लाह ताला की मर्जी को पसंद करता है। जो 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 इंसान में खूबी है ना एक इंसान के अंदर, वो उसी राबते की वजह से है। वो राबता न हो तो एक आदमी में और एक जानवर में कोई फर्क ही नहीं, ठीक है ना, उस राबते की वजह से इंसान जो है ना क्या है, सबसे ज्यादा अहम तरीन मखलूक है। फिर राबता तो देखो हर एक को दे दिया है, अब इस राबते को कवि बनाना या कमजोर करना ये इंसान के अख्तियार में है, क्योंकि एक इस रूए हैवानी का तकाजा है, एक उस रूए अमरे रब्बी का तकाजा है, उसके तकाजे और हैं इसके और हैं। अगर कोई आदमी इसी के तकाजे पूरा करता है, खाना है पीना है ख्वाहिशात की पैरवी है सब कुछ ये है जो यहां की चीजें हैं, तो वो राबता कमजोर होता जाता है, ये ताकतवर होती जाती है, मोटा हो गया, ताजा हो गया, ये हो गया, वो हो गया, वो कमजोर हो जाता है। और अगर नहीं उसके तकाजे भी पूरा कर रहा है बल्कि ज्यादा कर रहा है, इबादत तहात जिक्र वगैरह वगैरह वगैरह, तो वो राबता तभी होता जाता है। तो अभी हमें कोई एहसास नहीं है कि हमारे अंदर एक रूह समावी और एक रूह सिसली है, हमें कोई एहसास नहीं, कहते इसका एहसास जब आदमी मरता है तो फिर कश्मकश शुरू होती है, फिर दोनों में कश्मकश शुरू होती है, खींचा तानी शुरू होती है, ये इधर खींचती है वो उधर खींचती है, अब दोनों सवार है ना, वो वापस जाती है और इधर वाली तो अब कश्मकश होती है, किसी ने उसको ताकतवर किया होता है तो वो प्रवास कर जाती है, हर आसमान का दरवाजा खुलता है, खुशामदेद होती है, आगे आगे ओ इल्लियीन में पहुंच जाती है जी, और वो कमजोर हो गई तो पहले आसमान से ही दरवाजा नहीं खुलता, प्रतिक्रिया वापस भेजो उसको, तो रब टूट गया और फिर उसको असफल साफिली, तो मतलब कि अभी कोई पता नहीं है कि जानवर में और मुझ में जो रूह है वो एक ही जैसी है, इसका पता लगता है मौत के बाद जब कश्मकश होती है दोनों की, वो ऊपर को खींचती है और फिर इंसान सख्त अजाब में मुब्तला होता है मौत के वक्त जब उसने ये रास्ता कमजोर किया होता है, और वो बड़ा पर मुसर्रत होता है, खुश होता है और रूह उसकी जल्दी निकलती है,
आने वाला की तरफ जाने के लिए जिसने उसको ताकतवर किया था। तो इस वक्त के लिए इतनी थोड़ी सी बात काफी है। तो जब मैं उसमें अपनी रूह फूंकूं, तो फूंकने का मतलब क्या है, यानी कनेक्शन जोड़ी। इसका हमारा हुलूल नहीं है कि मैं अपनी रूह फूंकूं मतलब मैं उसमें घुस जाऊं, नहीं। अपनी मखलूक, क्योंकि रूह मखलूक है तो खालिक से अलग है, वो खालिक का जुज नहीं, वो खालिक से अलग है। तो फूंकने का माना यह है उसका इस रूह के साथ जोड़ कायम करना। तो फकौलू साजिदीन, तो मलाइका फिर तुम आदम के सामने सजदे में गिर जाना। तो जब आदम अलैहिस्सलाम ने रूह डली और वो जीते जागते इंसान हुए, और फिर एक मरहला वही आया कि अल्लाह ताला ने इम्तिहान के लिए आदम अलैहिस्सलाम को सब तालीमात दी फरिश्तों के नीचे, फिर वो जैसा सूरह बकरा में गुजरा है। तो उसके बाद सजदल मलाइकतु कुल्लु मजमाउन, सारे फरिश्तों ने सजदा किया, कुल्लुहुम, और अजमाउन की उसकी ताकीद है कुल्लुहुम, यानी कोई नहीं रहा। बाद लोग कहते हैं कि कुछ फरिश्तों ने इससे मुस्तस्ना भी हैं आलम बालक है, लेकिन बाकी की यहां इस्तिस्ना की बात नहीं है। कुल्लुहुम फिर अजमाउन इसकी ताकीद है, कोई नहीं रहा, सब फरिश्तों ने सजदा बजा लाया। और ये बात मैं कह चुका हूं कि ये सजदा तहिया का है, इबादत का नहीं। इबादत का सजदा अल्लाह के बगैर किसी के लिए जायज नहीं। तहिया का, मुबारकबाद का सजदा पहली उम्मतों में था, जैसे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के वालिदैन और भाइयों ने भी उनको किया, तो उसको सलामी कहते हैं जी, ताज़ीमी सजदा। और वो सिर्फ झुकना होता था, जैसे हम सजदा करते हैं ना सारे बिछकर जमीन पर, ऐसा नहीं, बल्कि सिर्फ झुकते आदाबन झुकना, इसको भी सजदा कहते हैं। तो यहां आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो का मतलब ये है कि इनकी ताजीम बजा लो, इनके सामने झुको। अगर वाकई सजदा है तो फिर इसकी पोजीशन ये है कि उस वक्त अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के दिल में एक खास अपनी तजल्ली डाली, तो ये सजदा उस तजल्ली को था, आदम तिगला थे। जैसे हम अल्लाह की तजल्ली को सजदा करते हैं और वो बेतुल्ला तिगला, तो ये तिगला है और सजदा तजल्ली को हुआ। अगर इससे वही इबादत का सजदा ले तो फिर आलम तिगला है और ये तजल्ली है, तजल्ली को सजदा हो रहा है। और अगर तहिया का लें, सलामी का लें, तो फिर आदम अलैहिस्सलाम को सलामी। ये तो हो गया इल्ला इबलीस, इबलीस अकड़ गया, वो खड़ा रहा कि ये क्या हो रहा है, मैं तो समझता था कि ये खिलाफत का ताज मेरे सर पे बिछेगा, सजेगा। अब इबलीस कितना पहले पैदा हुआ इसकी तो कोई तारीख का पता नहीं हमें, सिर्फ एक कशफी बात है, एक बुजुर्ग का कश्फ है, और उन्होंने कश्फ जन होता, अच्छा यकीन नहीं होता, जन्नी बात है, उनका कश्फ है, वो कहते हैं 7 लाख इस साल इसने इबादत की थी, 7 लाख साल। यहिया मुनीरी रहमतुल्लाह अलैह का कश्फ है, वो कहते कि 7 लाख साल इसने इबादत की थी, और इतना इसको तकर्रब हुआ था कि ये फरिश्तों में घूमता फिरता था, फरिश्तों में फरिश्ता समझा जाता था। आज अकड़ गया तो 7 लाख की इबादत जो है ना सत्यानाश हो गया उसका। तो इसलिए बस अल्लाह ताला से आफियत मांगनी चाहिए, किसी वक्त भी पांव फिसल सकता है, अगर वो आखिर दम तक साबित कदम नहीं रखें तो किसी वक्त भी कुछ भी हो सकता है। इसलिए अल्लाह मसबित कलबी, ए अल्लाह ईमान पर दिल को साबित रखिए, कायम रखिए। तो इल्ला इबलीस, इबलीस ने सजदा नहीं किया, सिर्फ नहीं किया नहीं कि खड़ा ही रहा, आबा इनकार किया, मैं तो नहीं करता, आबा ये पूरा मेरे समाज साजिद, इनकार किया कि वो सजदे करने वालों के साथ मिलकर सजदा करे, इनकार कर दिया।
इनकार कर दिया तो अल्लाह ताला ने पूछ लिया, काला या इबलीस, फरमाया इबलीस मालक अल्लाह तकूना मासाजिदी, तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों से न हुआ। अब भी समझ में नहीं आई, और जब समझ अल्लाह ले लेता तो आती भी नहीं। जब अल्लाह ने पूछ लिया तो कहते अभी करता हूं, कह देता ना, और जी अल्लाह ताला नाराज हो गए पूछ रहे हैं, और जी ये भी करता हूं। जब मत मारी जाती तो मारी जाती है जी। आगे क्या कहते हैं, अब दलाइल देते हैं अल्लाह ताला को, बाला बशर मसनू। जनाब देखिए तो सही ना पोजीशन को, कि मैं ऐसा नहीं कि मैं सजदा कर सकूं एक बशर को। बशर की तोहीन कौन करता है? इबलीस। मैं बशर को सजदा करूं नहीं कर सकता, जिसको आपने खनखनाती और बजने वाली और पुरानी गली सड़ी मिट्टी से बनाया है। अब देखते नहीं मुझे, तुझे देखता हूं पैदा जो तुझे मैंने किया क्यों नहीं देखता? लेकिन उस वक्त होश आवाज नहीं है ना कि मुझे देखिए, मेरा मादा तकदीर देखिए, हम तो जी भड़कने वाले हैं, मिट्टी झुकने वाली है, जो डाल दो कबूल कर लेती है, और हम तो जनाब सर नीचे होते ही नहीं, हमारा ऊपर कोई जाते हैं, तो फिर कैसे झुके? अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज्यादा बहस न कर, अखरुज मिन्हा फइन्नका रजीम, फरमाया इस फरिश्तों की मुकद्दस जमात से निकल जा, तू रांदा ये दरगाह है, तू भगाया हुआ है, भगाया हुआ। रजीम का मतलब क्या है? रजीम रजम से है, रजम के तरफ जिसको पत्थर मार दिए जाए, पत्थर मार के रख, या तू रजीम है यानी भगाया हुआ है, निकाला हुआ है। وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ, और तुझ पर मेरी रहमत से दूरी है, अब तेरे करीब मेरी रहमत नहीं आएगी। लानत का माना, लानत का माना क्या है? रहमत से दूर होना, रहमत से नहीं। तुझ पर लानत है यानी तू मेरी रहमत से महरूम है, इला यौमि दीन, कयामत तक। तो कयामत तक का मतलब नहीं कि कयामत के बाद फिर तू महरूम हो जाएगा, फिर तू तेरे होंगे, या कयामत का मतलब है कि कभी भी नहीं। कयामत के बाद तो फिर तू जहन्नम में जाएगा, और कयामत तक जब मौका है वो मौका भी गंवा दिया, उसके बाद तो फिर मौका ही नहीं है। कयामत आ गई तो तौबा ही नहीं है, उससे पहले का मौका तूने गंवा दिया। इसलिए कयामत तक लानत का मतलब ये है कि अब हमेशा हमेशा तू मरहूम है। अब भी सोचना आई ना, समझ नहीं है, समझ आती भी नहीं है। जब एक दफा ले ली जाए तो आती नहीं। अब ये नहीं कहते कि मैं तौबा करता हूं, मुझे मुआफ कर दीजिए, कहते मैं मुझे पार्टी बनाने के लिए मौका दीजिए। पार्टी, पार्टी का शौक पड़ गया ना। قال رب فانزلني الى يوم يبعثون, उसने कहा ए मेरे रब, ए मेरे रब, तो फिर मुझे मोहलत दीजिए, الى يوم يبعثون, उस दिन तक के लोग कब्रों से दोबारा उठाए जाएंगे, यानी कयामत तक मुझे, मुझ पर मौत ना आए, मुझे जिंदगी दीजिए, मुझे वक्त दीजिए, अकेला नहीं जाऊंगा, जमात बना के जाऊंगा, पार्टी बना के जाऊंगा। फौरी तौर पे अल्लाह ने दुआ कबूल कर ली। देखा, तो दुआ का कबूल करना कोई मोमिन के लिए मशरूत नहीं। अल्लाह ऐसे जैसे ऐसे ऐसे रांदा दरगाह की दुआ भी कबूल फरमा लेते हैं। अल्लाह हर दुनिया में हर काफिर मोमिन की दुआ, हाँ कयामत के दिन फिर काफिर की दुआ, वमा दुआ और काफिर लफी दलाल, बेकार जाएंगी। दुनिया में उनकी दुआ भी रब्बुल आलमीन, ऐसा मरदूद और मलहून है, दुआ मांगी तो फौरन ही जवाब आ गया। इसका मतलब कि दुआ का कबूल होना मकबूलियत की निशानी नहीं। अगर दुआ का कबूल होना मकबूल निशानी, तो ये बहुत बड़ा मकबूल बारगाह होता। अभी दुआ की अभी कबूल होगी, और देखो जी मैं कितना बड़ा हूं, अजी मेरी दुआ तो अभी कबूल होगी नहीं। दुआ का कबूल होना मकबूल होने की दुआ नहीं, और दुआ का ताखीर से कबूल होना
ये कबूलियत के मुनाफी नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्ला की तामीर के वक्त हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में दुआ फरमाई थी, 2000 साल के बाद हुजूर दुनिया में आई, 2000 साल के बाद। तो दुआ का समरा देर से निकले जी, तो ये आदम कबूलियत की निशानी होती, फलाने दुआ की, इसकी दुआ तो कबूल ही नहीं होती, तुझे क्या पता नहीं कबूल होगी, और इधर अभी की अभी कबूल होगी। तो कबूल होना ये कबूलियत की, और जल्दी कबूल न होना ये दूर होने की अलामत नहीं। तो अल्लाह ताला फौरन फरमा فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنْظَرِينَ, अच्छा तुझे मोहलत मिल गई, तू मोहलत मोहलत वालों में से है, लेकिन जितनी मांगी है उतनी नहीं, इला यौम الوقت المعلوم, इला यौम يبعثون तक नहीं, इला यौम الوقت المعلوم, मालूम दिन के वक्त तक, यानी क़यामत तक। उसका ख्याल किया ना कि क़यामत की सख्तियों से बच जाऊं, यानी क़यामत भी यूं गुजर जाए यौम يبعثون, तो क़यामत की जो मुसीबतें उससे भी बच जाऊं, पर नहीं, उसमें तू भी रगड़ा खाएगा, क़यामत की सख्तियां तुझे झेलनी पड़ेंगी, ये कि क़यामत तक तुझे छूट मिल सकती है, क़यामत यौम يبعثون तक नहीं। इसलिए कि यहां बीच में 40 साल का वक्फा होगा ना, यानी पहली सूर जब फूंकी जाएगी जिस पर क़यामत कायम होगी, पहली सूर, तो उसके 40 साल के बाद फिर दोबारा सूर फूंकी जाएगी, तो यौम يبعثون होगा। तो इसका ख्याल था कि ये 40 साल के बीच में ना, ये मैं दंडलाता फिरूं, पर वाकई ये नहीं होता, इला यौम الوقت المعلوم। टाइम ज्यादा हो गया, तो ये तो ही बहुत सी आयतें हैं, इस बार हल छोड़ दें। हाँ बिल्कुल, इंशाअल्लाह। सुभानक अल्हम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक। दुआ फरमा दीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين اللہ تعالیٰ شاکر صاحب کی بیوی کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو عافیت کاملہ نصیب فرمائے، اور جتنے بہن بھائی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ سب کو عافیت کاملہ اور شفائے کاملہ نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو عافیت کی زندگی نصیب فرمائے، سب کی مشکلات کو اللہ تعالیٰ دور فرما دیں، سب کی جائز حاجتوں کو اللہ تعالیٰ پوری فرما دیں۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔